अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मिस्टर सावत यूट्यूब चैनल च दोस्तों अज मेरे को रिसीवर आया वे। मसला दोस्तों मैंने में आया वे कि आवाज़ नहीं दे रहा है। दोस्तों मैं म्यूज़िक लाया होया वे, मैं म्यूज़िक भी चेक करवा देना वा। ए दोस्तों म्यूज़िक चल रहा वे तो दोस्तों आवाज़ नहीं आ रही है। ये आवाज़ बिल्कुल फुल है पर आवाज़ नहीं दे रहा है। टीवी वाले दोस्तों चेक कर लीजिए तो दोस्तों टीवी वाली फुल आवाज़ है। दोस्तों टीवी वाली फुल आवाज़ है पर आवाज़ नहीं दे रहा है। तो दोस्तों मसला ऐसे रिसीवर विच ही है, यह साड़ा रिसीवर आउटपुट नहीं दे रहा, जिहदी वजह साढ़े इस टीवी की आवाज़ नहीं आ रही है। दोस्तों अज मैं ऐसी एक वीडियो में फुल इन्फॉर्मेशन देनी है कि चीज़ खराब होवे तो साड़ा सुनने का मसला बनता है। तो दोस्तों वीडियो फुल वॉच करो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो लाइक करो। चैनल के नवे आ रहे हो चैनल कर ले सब्सक्राइब। तो चलने असी अपनी फॉल्ट वाल कि जगह का मसला वे नाले इन्फॉर्मेशन भी देने कि चीज़ खराब होंगी है रिसीवर में जोड़ा मसला आ जाता है। दोस्तों वीडियो फुल वॉच करो। तो दोस्तों मैं रिसीवर का कवर ला लिया। कार्ड का दोस्तों नंबर ALI 3510C है, दोस्तों नज़र आ रहा है। ALI 3510C कार्ड का नंबर है। तो सोन का दोस्तों जो मसला आता है वो दोस्तों मसला ऐसे सैक्शन का मसला आता है। तो दोस्तों सब तो पहला मैं एक अहम गल दस दें, जो दोस्तों सब तो ज़्यादा जो फॉल्ट आता है दोस्तों 100 विचों 80-90% जो फॉल्ट है वो दोस्तों एस एक रजिस्टेंस का फॉल्ट है। दोस्तों एक रजिस्टेंस की फॉल्ट है, क्योंकि मूवमेंट दोस्तों इस कार्ड में रजिस्टेंस ही खराब होंगी है जिहदी वजह तो फॉल्ट आता है। कभी कदाई दोस्तों ट्रांजिस्टर भी खराब हो जाता है। दोस्तों ट्रांजिस्टर लगे है, कभी कदाई दोस्तों ट्रांजिस्टर भी खराब निकल आता है। उस तो बाद दोस्तों एक रजिस्टेंस लगी हुई है 500 ओम्स की। दोस्तों यह भी कभी कभी खराब हो जाती है, पर दोस्तों जो सब तो ज़्यादा अहम फॉल्ट होता है दोस्तों ऐसी एक रजिस्टेंस का फॉल्ट है। दोस्तों अगर असी समझा रजिस्टेंस चेंज नहीं की है, कुछ भी नहीं चेक किया दोस्तों असी एक और ट्रिक भी ला सकते हैं। दोस्तों वो ट्रिक दोस्तों असी इतों जो दोस्तों इन्ना सिग्नल इन वाला पॉइंट है ऑडियो इन का वो दोस्तों असी एज कैपेसिटर दोस्तों इसका सिग्नल होंगे। इतने दोस्तों असी एक जंपर ट्रैक्ट असी कर सकते हैं, इसका साड़ी फिर भी आवाज़ आ जाती है। पर मसला है कि आवाज़ थोड़ी दोस्तों घट आती है। अगर दोस्तों असी सिस्टम का परमानेंट जिस तरह दोस्तों वर्किंग कर रहे हैं इस तरह करके असी दोस्तों अगर कनैक्शन करने हैं साड़ी आवाज़ अच्छी होंगी है, साफ भी आवाज़ ना ज़्यादा भी आवाज़ होंगी है। दोस्तों यानी मैं रजिस्टेंस चेंज कर लवां क्योंकि दोस्तों ये रजिस्टेंस खराब है। दोस्तों 1.5 K की रजिस्टेंस है, मेरे को 1.5 K नहीं है, मेरे को 1 K की रजिस्टेंस पई है। क्वार्टर में मैं फिट करना वा, फिट करके फिट वन चेक करवाने आवाज़ इसकी दोस्तों, क्योंकि इस दोस्तों 15 वोल्ट सप्लाई सिग्नल इन हो रही है। आउटपुट सू दोस्तों 5 वोल्ट सप्लाई चाहिए होंगी है, पर आउटपुट सू 5 वोल्ट सप्लाई नहीं मिल रही है। सू 15 वोल्ट सप्लाई आ रही है, 5 वोल्ट सप्लाई नहीं आ रही है। दोस्तों यही इनका इशू है। तो मैं एक रजिस्टेंस लाना वा, रजिस्टेंस ला के फिर चेक करने। तो दोस्तों यह साड़ा कनैक्शन हो गया है। दोस्तों कनैक्शन नज़र आ रहा होना है। दोस्तों मैं कनैक्शन कर दिता है 1 K दोस्तों मैं इतने रजिस्टेंस लाई है। दोस्तों जी रजिस्टेंस लगी हुई है दोस्तों 1 K की है। दोस्तों हूँ मैं म्यूज़िक लाना वा, हम आवाज़ भी चेक करवाने किस तरह करके आवाज़ आई है। दोस्तों मैं रिसीवर ऑन किया हुआ है, म्यूज़िक को रोकिया हुआ है। दोस्तों मैं म्यूज़िक चलाने लगा वा। दोस्तों म्यूज़िक चल गया। दोस्तों आवाज़ आ गई है, बिल्कुल आवाज़ बिल्कुल ठीक आ गई है। दोस्तों मसला निकल गया। दोस्तों मसला निकल गया वे, साड़ा फॉल्ट सोल्व हो गया है। दोस्तों ज़्यादा मूवमेंट है साड़ी रजिस्टेंस ही खराब होंगी है। दोस्तों जी मैं रजिस्टेंस लाई है मूवमेंट दोस्तों 80 विचों 100 विच दोस्तों 80% चांस ऐसी एक रजिस्टेंस नहीं होंगे ने जी दोस्तों खराब होंगी है। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे दोस्तों वीडियो लाइक कर दियो। चैनल नवे आ रहे हो चैनल कर ले सब्सक्राइब। मिलने नैक्सट वीडियो में कोई और फॉल्ट लैके।